हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक नया प्रोडक्ट लेकर आया हूँ। ये बेसिकली मैग्नीफायर है और इसमें मल्टीपर्पज़ टूल है ये। तो हम इसको ओपन करते हैं, उसमें देखते हैं कि हमारे पास कौन कौन से टूल्स मिलते हैं। वैसे इसमें टूल्स की लिस्ट लगी हुई है कि 7 डिफरेंट टाइप्स के इसके अंदर टूल्स हैं। तो चेक करते हैं इसे मैनुअली कि 7 डिफरेंट टाइप के कौन कौन से टूल्स हैं। जैसे कि इसमें मैग्नीफायर्स भी लगे हैं, डिफरेंट टाइप के कंपास भी लगा हुआ है और बेसिकली ऑप्टिक सेंटर वालों की प्रोडक्ट है। तो ये हमने अपना निकाल लिया है। तो इसके अंदर जो है टूल, तो देखें इसके अंदर ये कंपास दिख रहा है। इसके अलावा ये दूरबीन भी बन जाती है। ये देखें, ये हो गया। और इसके अलावा इसमें ये कहाँ से, अच्छा ओ अच्छा, ये देखें दूरबीन भी बन जाएगी। और दूरबीन को अगर मैं आगे पीछे करना चाहूँ तो इससे आगे पीछे भी हो जाएगा। ये देखें मूव हो रहा है। तो सही, ये दूरबीन के तौर पे भी यूज़ हो जाएगी। और इसमें मिरर भी है। अच्छा, ये मिरर क्यों है? मिरर सिग्नल देने के लिए होता है कि जैसे कि आप अगर किसी समंदर के अंदर फंस जाते हैं तो आपके पास एक मिरर होना चाहिए जिससे रिफ्लेक्शन से, क्योंकि अगर आप हाथ हिलाएंगे तो दूर तक नहीं जाएगा। लेकिन अगर आपका ये मिरर लगा हुआ है इसके अंदर, जैसे इस टूल के अंदर मिरर लगा हुआ है, तो आप दूर से यूँ सिर्फ रिफ्लेक्शन करें तो धूप से काफ़ी दूर तक आपका सिग्नल जा सकता है। मतलब मेरे ख्याल से 3-4 किलोमीटर तक ट्रैवल कर सकता है ये रिफ्लेक्शन, जिससे दूसरे जो बंदा है जो किश्ती विश्ती के अंदर हो अगर कहीं, तो उसको पता चल जाएगा। इसके अलावा मैग्नीफायर से आप दूर से देख भी सकते हैं कि कोई किश्ती आ रही है, या वैसे अगर नॉर्मली हम मैग्नीफायर को यूज़ कर रहे हैं तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं। सही, इसकी मैक्सिमम रेंज है और ये इसकी मिनिमम रेंज आ जाती है। इसके अलावा अगर हम इसको मैग्नीफायर के तौर पे देखना चाहें तो काफ़ी अच्छा मैग्नीफायर के तौर पे भी दिख रहा है। इससे दूरबीन इसको बंद कर देते हैं, इसके एक लेंस को बंद कर देते हैं और ये देखें, ये मैग्नीफायर के तौर पे भी चेक करा जा सकता है। तो एक अच्छा टूल है। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में। जब तक के लिए गुड बाय।